चल रहे क्या हुआ क्या था? ये भाई की गली है ओए कहाँ चला गया मेरा पीछे का कौन है मेरा तो कुछ भी नहीं जानता ओए आप कहाँ से आए और कहाँ जा रहे हैं हेलीकॉप्टर वाली निकली आजा मेरे पास आ ओए इससे क्या हो गया बोला दे रहे वीरू ओए लगता है इसका बस का सर चकरा गया है अगला रास्ता है हमारा रास्ता कोई बात लगता है कोई नया रास्ता मिला चलो बच गया तू मुश्किल बात कमांडो साथ पता नहीं मैं इस हरे बिल्ली के साथ कहाँ क्यों आया हूँ मैं तो और मैं लटक गया मुझे हरामखोर बनेगा तो ऐसा ही होगा आजा तेरा भाई मुझे उठा देगा मेरा कोई भाई नहीं है भाई ये क्या हॉकी की इज्जत मेरे हाथों में आ गई क्या तो जंगल में रास्ता भूलोगे नहीं और बहुत अच्छी बात है टाइम मार के बैठो इस हरे बिल्ली के साथ ये मेरी लास्ट ट्रिप होगी हमें रुकना नहीं है आगे बढ़ते हैं